हेलो स्टूडेंट्स, माई सेल्फ राकेश मिश्रा। आई एम बैक विथ न्यू वीडियो लेक्चर, एसर्शन रीजन टाइप क्वेश्चन, सब्जेक्ट बायोलॉजी, क्लास 12। सिंस लॉन्ग टाइम स्टूडेंट्स आस्किंग मी, सर व्हाट एवर द मेथड टू सॉल्व द एसर्शन रीजन टाइप क्वेश्चन एंड व्हाट वॉज इट्स कॉन्सेप्ट इन प्रीवियसली आस्क्ड क्वेश्चन पेपर एंड व्हाट विल बी इट्स prospectus in upcoming examination. Actually, since long time the paper patterns was not include any such kinds of question, that is before session 2020-21 there was no any such type of question in biology. From session 2020-21 it was decided that assertion and region type question may be in question paper, along with true false, along with the 1 marks, 2 marks, 3 marks, 5 marks question, there will be a question related to assertion and region. Actually, assertion and regions are totally mind-blowing question. That is, without thinking about your concept, without your learning ability, without your analytical concepts, you cannot solve the assertion and region type question. For it, in order to solve the proper assertion and region type question, there is a need of special practice. Practice with special question paper patterns, and much practice make you much perfect. So you need to become a good scorer in examination. There is a need to be a better practice with the assertion and region type question. In this series, this is the part one video. In this series, we will learn about the different assertion and regions and their probable answer with a trick. So with tricky explanation we will learn about the assertion and region type question in upcoming different parts. This is the part one video lecture related to assertion and region type question. So you need to focus and be with the video lecture till ends in different parts. In this session, that is in this video lecture, through the series of different video lecture, first of all I will introduce you whatever the assertion and region from genetics portion, that is from chapter 5 and chapter 6, and later I will also explain the assertion and region type question from different other chapters. As you all know, from session 2000, for this session, that is for session 2020-21, only 11 lessons there are in your syllabus. Out of 11 lessons, the assertion region type question, multiple choice question, 1 marks, 2 marks and 5 marks question, 3 marks questions may also play important role, but apart from that question, the assertion and region type question is most important, because the practice with the other question, that is 1 marks, 2 marks, are very usual, but assertion and region question in science are actually uncommon and very special. So let back with the assertion and region, let back with the question paper and solve the assertion and region type question. The question is here, the assertion and region type question. Listen, the question is, assertion says about the uptake of DNA. Listen carefully, the question is related to the assertion. The uptake of DNA during transformation is active, energy requiring process. कह रहा है कि DNA during transformation is an active and energy requiring प्रोसेस. डीएनए ट्रांसफॉर्मेशन के दौरान अगर डीएनए कोई अपटेक कर रहा है, ट्रांसफॉर्मेशन के दौरान कोई पैथोजन है, सपोज दैट ये बैक्टीरिया है, ये डीएनए अगर अपटेक कर रहा है तो इसके लिए क्या चाहिए? इसके लिए ये बैक्टीरिया एक्टिव होना चाहिए, साथ साथ इसके लिए एनर्जी की जरूरत पड़ती है, और साथ ही साथ क्या पड़ता है इसके लिए एक स्पेशल एक प्रोसेस के थ्रू होता है, ठीक है. अब इसके लिए रीजन क्या दिया हुआ है? रीजन दिया हुआ है, ट्रांसफॉर्मेशन अकर्स ओनली those bacteria which possess the enzymatic machinery involved, in the active uptake and recombination. कह रहा है कि transformation उस bacteria में होता है जिसके through, ध्यान से सुनना है, transformation उस bacteria में होता है जिसके through bacteria में एंजाइमेटिक प्रोसेस इन्वॉल्व होता है, एंजाइमेटिक रिएक्शन होने की जरूरत पड़ती है, और वो रिकॉम्बिनेशन को आसानी से, एक्टिव बैक्टीरिया जो है, जो जीन्स होते हैं उस जीन्स को आसानी से पिकअप कर लेता है. यानी कि ओवरऑल पहला कॉन्सेप्ट क्या बता रहा है,
ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में, उसके लिए जरूरी चीज़ों के बारे में बता रहा है। दूसरा क्या बता रहा है, ट्रांसफॉर्मेशन की प्रॉपर्टी बता रहा है, बट वो बता रहा है कि कौन से बैक्टीरिया में ट्रांसफॉर्मेशन हो सकता है। तो यहाँ पे मैंने एक ट्रिक दिया था कि आपके एसर्शन में कोई ऐसा वर्ड जो रीजन के पहले वर्ड से मैच कर रहा हो, यानी कि रीजन कोई ऐसा वर्ड जो रीजन में आया हो और वो पहले ही आया हो। तो यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन वर्ड है जो आया था, और यहाँ पे देखो शुरुआत में ट्रांसफॉर्मेशन वर्ड दे दिया है। पहले तो ये चेक करना है कि स्टेटमेंट सही है कि नहीं है। स्टेटमेंट दोनों सही है, एसर्शन भी सही है, उसका रीजन भी सही है। लेकिन यहाँ पे जो ट्रिक है उस ट्रिक के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, ट्रांसफॉर्मेशन जो वर्ड है वो शुरुआत में ट्रांसफॉर्मेशन, यानी कि दोनों एक्सप्लेन कर रहा है ट्रांसफॉर्मेशन के प्रोसेस को। इसलिए ये दोनों जो रीजन असर्शन है, असर्शन और रीजन दोनों सही है, साथ साथ जो रीजन है वो असर्शन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। तो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, पहला इफ बोथ द असर्शन एंड रीजन्स आर ट्रू एंड द रीजन्स इज करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ असर्शन, तो ये हमारी स्टेटमेंट ए हो जाएगा सही। बाकी पे फोकस नहीं करना, हालांकि फोकस देख लो यहाँ पे पांच स्टेटमेंट दिए हुए, हालांकि आपके एग्जाम में चार ही स्टेटमेंट, चार ही इसके ऑप्शन दिए होंगे, ठीक है, पांचवा ऑप्शन नहीं होगा। तो यहाँ पे चौथे ऑप्शन के लिए मैं यहाँ पे ये बता दे रहा हूँ, इफ द असर्शन इज फॉल्स बट रीजन इज ट्रू, ये ऑप्शन आपके पास नहीं होगा, ठीक है। आपके पास क्या होगा, If both assertion and reason is true and assertion reason is the correct explanation of assertion, ठीक है, तब जा करके क्या होगा, A होगा। B के केस में both assertion and reasons are true but the reasons is not correct explanation of assertion। C के केस में क्या होगा, If assertion is true but reason is false, ठीक है, assertion true होगा, reason क्या होगा, false होगा। और D के केस में क्या होगा, both reason and assertion are फॉल्स, ठीक है। तो ये डी तक ही आपको मिलेगा, लेकिन यहाँ पे अगर एसर्शन फॉल्स हो, रीजन ट्रू हो, तो यहाँ पे एक एक्स्ट्रा ऑप्शन भी देखने को मिलेगा, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन अगर एग्जाम में आ जाए, यानी ऑप्शन ई भी रहे, तो हमको ई भी चूज करना पड़ सकता है, ठीक है। चलो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर टू पे। ये एसर्शन रीजन टाइप ही है सब, मैंने कहा था कि इस सीरीज में मैं एसर्शन रीजन ही टाइप लाऊंगा आपके लिए, ठीक है। चलो आते हैं क्वेश्चन क्या पूछा है। एसर्शन के केस में जेनेटिक कोड इज़ यूनिवर्सल, नो डाउट जेनेटिक कोड यूनिवर्सल ही होता है, कोई इसमें से डाउट नहीं होना चाहिए। रीजन क्या दिया है, जेनेटिक कोड इज सेम फॉर ऑल ऑर्गेनिजम्स, यानी कि जेनेटिक कोड जो होते हैं वो सेम होते हैं सभी ऑर्गेनिजम्स के लिए, ये सेम होते हैं। यहाँ पे मैंने क्या बोला था कि जेनेटिक कोड इज़ यूनिवर्सल, व्हाट डज इट मीन्स, मैंने क्या बोला था, जेनेटिक कोड अगर यूनिवर्सल है तो इसका मतलब क्या हुआ, तो जेनेटिक कोड का इसका मतलब हुआ यूनिवर्सल का कि जेनेटिक कोड इज सेम फॉर ऑल ऑर्गेनिजम्स, यानी कि ये करेक्ट एक्सप्लेनेशन है इसका। ट्रिक भी काम कर रहा है, जेनेटिक कोड दिया है, इसमें भी जेनेटिक कोड है और स्टेटमेंट दोनों सही भी हैं। और एक और ट्रिक मैंने दिया था, जेनेटिक कोड इज यूनिवर्सल, यानी एसर्शन के बाद अगर वाई लगा दीजिए आप और अगर आपको रीजन में उसका करेक्ट आंसर मिल रहा है तो भी वो ट्रिक स्ट्रांगली पिकअप होता है हमारा, तो हम इसको चॉकआउट कर लेते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, जेनेटिक कोड यूनिवर्सल है, ये इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन रीजन में दिया हुआ है, जेनेटिक कोड इज सेम फॉर ऑल ऑर्गेनिजम्स, ठीक है। अनडाउटली इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। सेकेंड का आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक है। इफ बोथ एसर्शन एंड रीजन्स आर ट्रू एंड द रीजन्स इज करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ एसर्शन, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, ए आंसर हो जाएगा। बाकी पे फोकस ही नहीं करना, आप टाइम वेस्ट नहीं करना है वहाँ पे। चलो आते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट हम लोग आ गए, नेक्स्ट क्या दिया हुआ है, नेक्स्ट यहाँ पे थोड़ा सा क्वेश्चन लंबा है इसलिए छोटा छोटा किया हुआ, ठीक है। नेक्स्ट क्या दिया हुआ है, सेंट्रल डोगमा इज द फ्लो ऑफ जेनेटिक इन्फॉर्मेशन और सिंपली द फ्लो ऑफ इन्फॉर्मेशन फ्रॉम DNA टू mRNA एंड देन डिकोडिंग द इन्फॉर्मेशन प्रेजेंट इन mRNA इन फॉर्म ऑफ प्रोटीन, यानी सेंट्रल डोगमा क्या होता है, DNA से mRNA के प्रोसेस को, DNA से mRNA के प्रोसेस को, देन mRNA से प्रोटीन बनाने के प्रोसेस को क्या बोलते हैं हम लोग, सेंट्रल डोगमा, ठीक है। तो ये सेंट्रल डोगमा हो गया, स्टेटमेंट हमारा रीजन एसर्शन का सही है, ठीक है, एसर्शन सही है। रीजन का क्या होता है, इन रिट्रो वायरसेस रिवर्स ऑफ सेंट्रल डोगमा अकर्स, ठीक। अब यहाँ पे देख लो ये जो एसर्शन है, ठीक है, इसका स्टेटमेंट कुछ और बक रहा है और रीजन का स्टेटमेंट कुछ
और बक रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे स्टेटमेंट यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे स्टेटमेंट बी हो जाएगा, क्योंकि ये रीजन भी सही है। रिट्रोवायरस में सेंट्रल डोगमा का रिवर्स प्रोसेस होता है, लेकिन मैंने कहा था कि कोई ऐसा वर्ड जो एसर्शन में आया हो और रीजन में वो शुरुआत में आया हो, तो शुरुआत में जो वर्ड रीजन में आया है वो क्या है, रिट्रोवायरस के केस में कह रहा है, जो रिट्रोवायरस उसमें दिया ही नहीं है, ठीक है। तो ये सेंट्रल डोगमा को एक्सप्लेन किया है बट उसका रीजन के साथ कोई मतलब नहीं है, यानी कि क्या हो जाएगा, दोनों स्टेटमेंट सही है, बोथ स्टेटमेंट एसर्शन एंड रीजन्स आर ट्रू बट द रीजन्स आर नॉट करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ एसर्शन, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, ये ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, इफ़ बोथ द एसर्शन एंड रीजन्स आर ट्रू बट द रीजन्स इज नॉट करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ एसर्शन, इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। तीसरे का ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है, साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस अकर्स ओनली ड्यू टू प्लाज्मा जीन्स, ठीक है। कह रहा है कि साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस जो है वो प्लाज्मा जीन्स की वजह से होता है। प्लाज्मा जीन्स क्या होता है, नॉर्मल जीन्स को ही प्लाज्मा जीन्स बोलते हैं, और साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस क्या होता है कि जब कोई सेल्स दो सेल की कॉपी बनाता है तो ये अपनी प्रॉपर्टी जो है सेल की प्रॉपर्टी, सेल के कंपोनेंट्स की प्रॉपर्टी अपने सेल में ट्रांसफ़र कर देता है, ठीक है। तो ये साइटोप्लाज्म जो कुछ ऐसे बैक्टीरिया होते हैं, कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होता है, उसका जेनेटिक मटेरियल उसके साइटोसॉल में होता है, तो आसानी से वो अपना जीन्स जो है ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो ये पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सेकेंड स्टेटमेंट में आते हैं, अब यहाँ पे क्या दिया हुआ है, प्लाज्मा जीन्स आर रेस्ट्रिक्टेड ओनली टू सेल्स ऑर्गेनल्स दैट इज माइटोकॉन्ड्रिया एंड क्लोरोप्लास्ट। कह रहे हैं कि प्लाज्मा जीन्स जो है दो सेल ऑर्गेनल्स में रेस्ट्रिक्ट होते हैं पूरी तरह से। कौन कौन से सेल्स दिया है, माइटोकॉन्ड्रिया एंड क्लोरोप्लास्ट। ध्यान से सुनो, मैंने क्या बोला था, ये नहीं बोला था कि कोई स्टेटमेंट में कोई नया वर्ड आया है शुरुआत में, जो शुरू इसके असर्शन में कोई ऐसा वर्ड जो रीजन में शुरुआत में आ गया तो ये रीजन करेक्ट एक्सप्लेनेशन हो जाएगा, ए ऑप्शन हो जाएगा। नहीं, ये तब होगा जब रीजन सही हो, ठीक है। ए ऑप्शन तब होगा जब रीजन अपने सेंटेंस में सही हो। देखो, प्लाज्मा जीन्स जिसमें होते हैं उसके पास ऑटोनॉमस प्रॉपर्टी होती है, सेल अपने सेल को कॉपी करके बना सकता है, सेल डिवीजन की प्रॉपर्टी प्लाज्मा जीन्स की वजह से होती है, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट दो ऐसे सेल ऑर्गेनल्स हैं जो अपनी कॉपी बना सकते हैं, ध्यान से सुनना है। इस वजह से माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट में जो प्लाज्मा जीन्स होते हैं वो एक्टिव होते हैं। यहाँ पे रेस्ट्रिक्टेड दिया हुआ, यानी कि यहाँ पे बोला गया है कि प्लाज्मा जीन्स वहाँ पे एक्टिव नहीं होते, तो यहाँ पे प्लाज्मा जीन्स क्या होते हैं, एक्टिव होते हैं। तो ये दोनों सेल ऑर्गेनल्स में एक्टिव होते हैं, इसलिए माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट जो है ये आंसर, ये सेकेंड यानी रीजन जो है ये स्टेटमेंट ही गड़बड़ है। रीजन ए का करेक्ट एक्सप्रेशन है कि नहीं हम नहीं बोलेंगे, लेकिन ये रीजन ही पूरा क्या है, गड़बड़ है। तो जब एसर्शन सही हो, रीजन गड़बड़ हो, तो आंसर क्या हो जाता है इसका, सी हो जाएगा। ये आपको ध्यान देना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है टॉपिक, इसी चीज़ पे आपको फोकस करते रहना है, ठीक है। इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ये सी हो जाएगा। एसर्शन जो है ये सही है और रीजन जो है गलत है। ऐसा नहीं कि रीजन जो है ए का करेक्ट इनकरेक्ट एक्सप्रेशन, नहीं, रीजन ही गलत है। चलो नंबर फाइव, एसर्शन रीजन नंबर फाइव है ये हमारा, ठीक है। इससे पहले चार हो चुके हैं, ठीक है। ये देखो, ये पहला था, ठीक, ये पहला है, ठीक है, ये दूसरा है, ठीक, ये हमारा तीसरा था, ठीक है, और ये वाला जो है ये चौथा है, ठीक है, और ये लास्ट है इस वीडियो लेक्चर का, ये लास्ट होगा, ये पांचवा है, ठीक है। इसको भी हम लोग देख लेते हैं, समझ जाते हैं। लिसन, क्या दिया हुआ है, रेगुलेटर एंड ऑपरेटर जीन्स आर नॉट एसोसिएट विद द कॉन्स्टिट्यूटिव जीन्स। कह रहा है रेगुलेटर और ऑपरेटर जीन्स किसी जीन्स के साथ कॉन्स्टिट्यूट्स नहीं होते हैं, यानी कि कॉन्स्टिट्यूटिव जीन्स क्या होते हैं, जिसका प्रोटीन के फॉर्म में एक्सप्रेशन होता है और उस प्रोटीन का जो कंपोनेंट्स है वो बॉडी पार्ट्स में पार्टिसिपेट करता हो, तो ऐसे जीन्स को क्या बोलते हैं, कॉन्स्टिट्यूटिव जीन्स, ठीक है। अब यहाँ पे क्या दिया हुआ है, रेगुलेटर और ऑपरेटर जीन्स जो है ये दोनों कह रहा है कि कॉन्स्टिट्यूटिव जीन्स नहीं होते। देखो, जो लैक ओपेरॉन आपने पढ़ा होगा, लैक आई, लैक पी, लैक ओ, लैक जेड, लैक वाई, लैक ए, तो ये तो कॉन्स्टिट्यूशन जीन्स है। इसका प्रोटीन जो है डीएनए, इसका प्रोटीन जो है बॉडी पार्ट्स में पार्टिसिपेट करेगा, लेकिन आईपीओ जीन्स जो होते हैं, लैक इनहिबिटर, लैक प्रमोटर और लैक ऑपरेटर, ठीक है,
ये जीन्स जो है कॉन्स्टिट्यूटिव जीन्स नहीं होते, इसके प्रोटीन जो है बॉडी पार्ट्स में पार्टिसिपेट नहीं करते। तो स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, रेगुलेटर्स एंड ऑपरेटर जीन्स आर नॉट एसोसिएट विद द कॉन्स्टिट्यूटिव जीन्स, इसका बॉडी पार्ट से कोई लेना देना नहीं, नहीं असर्शन ये हमारा सही है। रीजन्स क्या दिया हुआ है, कॉन्स्टिट्यूटिव जीन्स नीड नॉट टू बी रिप्रेस्ड, कह रहा है कि इस जीन्स को रिप्रेस करने की कोई ज़रूरत नहीं है, तो ये भी सही है कि कॉन्स्टिट्यूटिव जीन्स रिप्रेस नहीं होते हैं, क्योंकि रिप्रेस क्या होता है हमारा स्ट्रक्चरल जीन्स जेड वाई एंड ए, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा ए, ठीक है। एक इसमें हमारा एक और ट्रिक काम कर गया है फिर एक बार, कि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूटिव जीन्स है, ठीक है, ये टर्म इसकी शुरुआत में आया हुआ है, तो इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा कि एसर्शन इज राइट, रीजन इज आल्सो राइट, बोथ स्टेटमेंट आर राइट एंड रीजन्स आर द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ एसर्शन। तो इस वीडियो लेक्चर में हमने कुल 5 एसर्शन रीजन को देखा, इसके बाद ये प्रैक्टिस होती जाएगी आपकी, धीरे धीरे समझ में आता जाएगा, बहुत सारे ट्रिक्स को भी मैं आगे बताऊंगा, और यहाँ पे और दो एक एसर्शन रीजन को मैं यहाँ पे प्रैक्टिस करवा दूंगा, ताकि वहाँ से चीज़ें एकदम क्लियर हो जाए, ठीक है। अगर कोई प्रॉब्लम आती है किसी एसर्शन रीजन का, तो वहाँ से स्क्रीनशॉट आप सीधे मेरे व्हाट्सएप नंबर या टेलीग्राम पे भेज सकते हैं, ठीक है। मैं टेलीग्राम का अपना वीडियो लिंक यहाँ पे प्रोवाइड कर दूंगा। थैंक यू।